Namaskar and welcome to this Monday edition of Market Mantra, the program in which we give you a complete update on the economic news of the day. And today, friends, we shall also be taking calls from you on any queries that you may have on economic, business and stock market news. But please do remember that we do not address company-specific queries. Well, you may call us on the numbers 2331-4444, 2371-7106 and 2371-7117. And yes, if you're calling us from outside Delhi, do not forget to add 011 as a prefix to these numbers. Well, I am Lalema Aneja Dang and with me is my co-anchor in Hindi, Vishal Sharma. नमस्कार. मार्केट मंत्र में आप सभी का स्वागत है. प्रतिदिन की तरह हम ताजा आर्थिक समाचार आप तक लाएंगे. आज सोमवार है और कार्यक्रम में आपके सवाल भी लेंगे. आर्थिक, व्यापारिक और शेयर बाजार से जुड़े किसी भी विषय पर आप प्रश्न पूछ सकते हैं. यहां बता दें कि कार्यक्रम में किसी कंपनी विशेष या स्टॉक के बारे में जानकारी नहीं दी जाती है. प्रश्न पूछने के लिए आप इन नंबरों पर फोन कर सकते हैं 2331-4444, 2371-7106 और तीसरा नंबर है 2371-7117. हमारे दिल्ली से बाहर के श्रोता इन नंबरों से पहले 011 लगाना न भूलें. कार्यक्रम में आज सवालों के जवाब देने और चर्चा के लिए हमारे साथ ऑनलाइन आमंत्रित हैं आर्थिक विशेषज्ञ डॉक्टर यामिनी अग्रवाल. डॉक्टर यामिनी, नमस्कार. कार्यक्रम में आपका स्वागत. नमस्कार, धन्यवाद. और अब सबसे पहले हेडलाइंस के साथ लालिमा अनिजा डैंग. Thank you, Vishal. Yes, the headlines. Well, the stock markets, both the key indices, Sensex and Nifty, hit fresh record closing highs for the sixth straight day. Rupee drops 9 paise against the dollar. Finance Minister Sitharaman tells global investors that India has undertaken several reforms to ease foreign investment in infrastructure, including fiscal benefits. And 6 new aviation routes are inaugurated in the Northeast region. प्रमुख घरेलू शेयर सूचकांक सेंसेक्स और निफ्टी लगातार छठे कारोबारी सत्र में नई रिकॉर्ड ऊंचाई पर बंद हुए. रुपया डॉलर के मुकाबले हुआ 9 पैसे कमजोर. वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने वैश्विक निवेशकों से कहा कि भारत ने विदेशी निवेश को सुगम बनाने के लिए कई सुधार किए हैं, इनमें वित्तीय लाभ भी शामिल. और देश के पूर्वोत्तर क्षेत्र में 6 नए मार्गों पर हवाई सेवा की शुरुआत. कार्यक्रम की शुरुआत में सबसे पहले बात शेयर बाजार की करते हैं. घरेलू शेयर बाजारों में आज लगातार छठे कारोबारी सत्र में तेजी रही. बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का सेंसेक्स 460 अंक के उछाल से 0.8% बढ़कर 61,766 अंक की नई रिकॉर्ड ऊंचाई पर बंद हुआ. नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी भी 139 अंक की वृद्धि से 0.8% लाभ के साथ 18,477 अंक की नई ऊंचाई पर जा पहुंचा. बात व्यापक बाजार की करें तो बीएसई मिड कैप इंडेक्स में 1% की बढ़त रही और स्मॉल कैप इंडेक्स में 0.7% की बढ़त दर्ज हुई. At the stock markets, rising for the sixth straight session, Sensex at the Bombay Stock Exchange climbed 460 points or 0.8% to end at another all-time high of 61,766 today. Nifty at the National Stock Exchange advanced 139 points or 0.8% to a fresh record high of 18,477. In the broader market, the BSE Mid-Cap Index rose 1% and the Small-Cap Index added 0.7%. Sectorally, on the BSE, the Metal Index was the leading gainer, shooting up 4.3%. Power Index jumped 2.6%. Basic Material Index surged 2.2%. The IT Index climbed 2%. The Tech Index rose 1.7%. The Consumer Durables, the Oil and Gas Index and the Bankex advanced 0.9%. And the Finance Index gained 0.6%. Among declining indices, the healthcare index fell 0.8%, the telecom declined 0.6%, and the consumer discretionary shed 0.4%. Well, let's have a look at the rupee, shall we, Vishal? रुपए के प्रदर्शन पर नजर डालें आज लालिमा, तो अंतर बैंकिंग विदेशी मुद्रा विनिमय बाजार में रुपया
आज 9 पैसे कमजोर होकर $1 के मुकाबले ₹75.34 के स्तर पर बंद हुआ। I look at Ultratech Cement. Well, Ultratech Cement today reported a 7.6% year-on-year rise in its net profit for the second quarter of this fiscal to 1,300 crore rupees. The company has reported a 15.3% year-on-year growth in revenue from operations for the reported quarter to 11,548 crore rupees. Let's get going. We now are joined by Hansmukh, who's our regular listener, all the way from Mumbai. Ji, Hansmukh ji, sawal puchhi. Yeah, good evening, Michael Mantra. Good evening. My question, I got two questions. Question number one, which are the sectors still you feel the steam is left for an investor? Question number two, for the retail investment, what is your message? Thank you. It is always good to invest for a long term. So the sectors which continue to remain on the long term would be IT and pharma. Also, banking sector seems to be good sectors which would pay off. Capital goods and infrastructure have returns after a certain period of time, but in the short term, the returns may not be seen. Overall, I would suggest the retail investor to be cautious, as the markets are every time reaching a new peak, and it's not a very sustainable peak at the moment with the fundamentals that are there with respect to the earnings and other things. So the coming week will be highlighting more on the earnings of the companies. The recoveries are positive. And overall growth is positive with the estimation of 9.5% in the next year. But still the markets can be extremely volatile near Diwali or the other periods. Yes, we are now joined by Gurunath from Thane. Ji Gurunath ji, sawal puchhe. Hello. Ji. Ji ma'am, namaskar. Namaskar, ji. Ma'am, mera sawal hai. Amin ma'am ko bhi namaskar. Ji, aap thoda zor se bol sakte hain? जी सर जी मैडम, मेरा सवाल है, ये जो स्टॉक एक्सचेंज है मैडम। हाँ जी, आप जारी रखिए, पूछिए आप। ये जो अमेरिका का जो स्टॉक एक्सचेंज जो मार्केट है $25 trillion की है सर, ये जो हमारा भी चढ़ता ग्राफ है 60,000 के ऊपर है सर, हमारे कितने ट्रिलियन की ये मार्केट है, और जो टॉप 10 जो स्टॉक एक्सचेंज है इसमें हमारे देश का नंबर कितना होता है? थैंक यू। जी, मैं इनका सवाल नहीं समझ पाई, इनकी आवाज धीमी थी। जी, इनका ये कहना था, यामिनी जी ये जानना चाह रहे थे कि जो दुनिया के जो शेयर मार्केट्स हैं उनका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन कह लीजिए, या इतने ट्रिलियन डॉलर का वहां पर वो है, उस तुलना में हमारा जो भारतीय बाजार शेयर बाजार जो है वो कितने ट्रिलियन डॉलर पर आते हैं, या कितने बिलियन डॉलर पर आते हैं, या ये शायद इनका सवाल बाजार पूंजीकरण को लेकर था। जी, मार्केट कैपिटलाइजेशन में भारत इमर्जिंग मार्केट्स में एक टॉप मार्केट्स में है। इसका रैंक ओवरऑल मार्केट कैपिटलाइजेशन में शायद कहना अभी मुश्किल होगा, पर जो प्राइम मार्केट्स हैं वो यूएस, यूके, जापान और चाइना है, जिनमें ज्यादातर मार्केट कैपिटलाइजेशन है। इंडिया उनके बाद ही आता है। ऑलराइट, वी विल गो इन फॉर अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक, फ्रेंड्स स्टे ट्यून्ड, डोंट गो अवे। बड़े भैया, इस दोहे को जरा एक्सप्लेन तो करिए। बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए, काम बिगाड़े या बनो जग में हो फसाए। सिंपल है छोटे, कि बिना विचार किए अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो बाद में पछताएंगे और लोग हंसेंगे। वो तो ये बात है। हाँ छोटे, लोगों की बातों में मत पड़िए, इन्वेस्टमेंट सोच समझ कर आज से ही करिए। बड़े भैया। अरे छोटे। भारत के सबसे बड़े स्टॉक एक्सचेंज NSE द्वारा निवेशकों के हित में जाए। कार्यक्रम में आपका वापस फिर से स्वागत है। अतानु दास कोलकाता से हमारे साथ हमारे लिसनर जुड़ गए हैं। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग, आई अतानु फ्रॉम कोलकाता। माय फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज ये आपकी लिसनर की आवाज मेरे तक नहीं पहुंच पा रही है।
What is business? My first question is, what is business monopoly inside industry? My second question is, what is split and split of business value? And my third question is, really, it is helping, split is really helping both shareholders as well as the business owners. Thank you. The first question even we could hear, but the next two even we couldn't catch. The first question, Yamini, was that business monopoly industry kya hai? Industry mein business monopoly Monopoly ek market structure hota hai. Ek seller hota hai aur baki sare buyers hote hain. Kyunki wo sirf ek common seller hota hai kyunki wo ek unique product bech raha hota hai ya koi ek specific cheez bech raha hota hai jo sirf uske paas hoti hai. Uske paas powers hoti hain ki wo use kisi bhi price pe bech sake. जी, और इनका दूसरा सवाल यामिनी जी स्टॉक स्प्लिट को लेकर के था, शेयर का स्प्लिट कैसे होते हैं और ये निवेशकों के लिए क्या फायदेमंद होता है? जी, एक शेयर होता है उसको एक से ज्यादा शेयर्स बना दिए जाते हैं. अगर 100 रुपए का शेयर है उसे 50-50 के दो शेयर बनाए जा सकते हैं, उसे स्टॉक स्प्लिट कहते हैं. ये इसलिए कोशिश की जाती है कंपनी के द्वारा क्योंकि कभी कभार शेयर की प्राइसेस बहुत ज्यादा पहुंच जाती हैं और वो उस प्राइस पर ट्रेड नहीं हो रहा होता, और क्योंकि वो उस प्राइस पर ट्रेड नहीं हो रहा होता, स्टॉक स्प्लिट करके उसकी शेयर प्राइसेस रिड्यूस करके उन्हें लिक्विडिटी प्रोवाइड की जाती है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग उसमें ट्रेड कर सकें. Right. We are now joined by J.S. Saluja from Delhi. Hello. Saluja ji, ek request hai. Good evening. Apne radio ki volume ekdam kam kar dijiyega. Aur haan ji, sawal puchhi. Ji. Thank you. Just a second. Ji, ji. So, first of all, good evening to Yamini ji and the team. Good. Since Yamini madam has got a wonderful experience regarding the Indian East, my question was that in your opinion, this bull market should go by next year, or do you think we are into a new cycle, you know, where something can happen for maybe for 5 to 10 years or something? Please give your detailed opinion. Thank you. The markets are on a continuous recovery phase. Vaccination again is likely to teach a 100 crore mark. Overall, the crude oil prices are on a rise, which does indicate that the global recoveries are also in the positive direction where the demand has increased. Given the overall scenario of the world markets and the Indian markets, because they are in the positive direction, the bull run will continue. But there may be corrections which may take the market down at many times. जी, और अब हम अगर आज शेयर बाजार के प्रदर्शन पर नजर डालें तो डॉक्टर यामिनी, तेजी का सिलसिला लगातार जारी है, लेकिन अगर हम एशियाई शेयर बाजारों पर के प्रदर्शन पर भी नजर डालें. जी, हम ये आपसे चर्चा जारी रखेंगे आगे भी. हमारे एक कॉलर जितेंद्र हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं जयपुर से. जितेंद्र जी, कार्यक्रम में आपका स्वागत है, सवाल पूछिए. हाँ, मैडम, ये बोला था कि अभी 5-6 महीना पहले मैं बहुत छोटा इन्वेस्टर हूँ. 5-6 महीना पहले मैंने बहुत बड़े ग्रुप का केमिकल्स, पावर और मोटर्स कंपनी का शेयर लिया. हर एक शेयर पे 300-300 रुपए का प्रॉफिट है, तो क्या बेच देना चाहिए या अभी वेट करना चाहिए? जी, अगर आपको लगता है कि वो प्रॉफिट काफी है आपके लिए तो आप इस हाइट पर बेच सकते हैं क्योंकि मार्केट्स काफी हाई लेवल पे है. बुलरन अभी भी कंटिन्यूड रहेगा, पर करेक्शंस आ सकती हैं मार्केट के अंदर. अच्छा अच्छा, थैंक यू. And as they always say, it's the nature of the markets to be fragile. All right, we have Rinki online all the way from Balrampur. Yes, Rinki, please ask a question. Hello. जी, Rinki जी, सवाल पूछिए अपना. जी सर, मेरा क्वेश्चन है कि माने अगर कोई युवा करना चाहता हो पहली बार या, तो उसके लिए कौन सा फील्ड सबसे अच्छा होगा, वो कौन सा फील्ड सबसे पहले चूज करें? धन्यवाद. जी, आप कोई भी शेयर चूज करने से पहले आप देखें कि आप किस इंडस्ट्री के अंदर और कितनी ग्रोथ चाहते हैं, और आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना चाहते हैं या शॉर्ट टर्म इन्वेस्ट करना चाहते हैं. उसके बाद शेयर्स जो कंपनीज हैं उनके फंडामेंटल्स को देखें उस इंडस्ट्री के अंदर, जो स्पेसिफिक इंडस्ट्री हो. क्योंकि आप नए निवेशक हैं, ए ग्रेड शेयर्स में निवेश करें तो ज्यादा बेहतर रहेगा. और अब रुख कर लेते हैं एशियाई शेयर बाजारों का. अधिकतर एशियाई शेयर बाजारों में आज गिरावट रही. चीन में तीसरी तिमाही के कमजोर आंकड़े आने से वैश्विक अर्थव्यवस्था में सुधार की उम्मीदें कमजोर पड़ने की आशंकाओं का असर एशियाई शेयर बाजारों पर भी पड़ा.
जापान का निकेई सूचकांक 0.2% के नुकसान के साथ बंद हुआ। चीन का शंघाई कंपोजिट इंडेक्स 0.1% और दक्षिण कोरिया का कोस्पी 0.3% गिरावट के साथ बंद हुए। सिंगापुर का स्ट्रेट्स टाइम्स इंडेक्स मामूली गिरावट के साथ बंद हुआ, लेकिन हांगकांग का हैंगसेंग सूचकांक 0.2% लाभ में रहा। चीन में तीसरी तिमाही के कमजोर आर्थिक आंकड़े अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर में कमी की ओर इशारा कर रहे हैं। आज जारी आंकड़ों के अनुसार इस वर्ष जुलाई से सितंबर तिमाही के दौरान सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में 4.9% की वृद्धि दर्ज हुई, जो 2020 की तीसरी तिमाही के मुकाबले कम है। In Europe, stocks opened lower today as surging commodity prices added to fears around a burgeoning energy crisis, while weak data from China kept concerns around slowing economic growth alive. So London's FTSE 100 had shed 0.2%, France's CAC 40 had fallen 0.8%, and Germany's DAX had declined 0.4% in intraday trade. And now we have Bharat from Delhi. Ji Bharat, sawal puchhiye. हेलो जी जी हेलो जी हाँ सभी को नमस्कार नमस्कार जी मेरा प्रश्न ये है मैडम कि जो हमारे देश में लिथियम जो है उसका उत्पादक सबसे बड़ा या निर्यातक हो या आयातक हो वो उस कंपनी का नाम बता सकते हैं क्या जो लिथियम जो इस्तेमाल होगा बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में आई थिंक इट्स क्वाइट इरेलेवेंट जी यही बता सकती हूँ आपको कि लिथियम ज्यादातर इम्पोर्ट चाइना से हो रहा है हमारे यहाँ जो 8-10% की संख्या है वो हमारे देश में बन रही है अभी खोज चल रही है कि लिथियम और कहाँ कहाँ पाया जा सकता है Alright, let's move on with some more news. Well, Finance Minister Nirmala Sitharaman told global leaders and investors in an interaction in New York that India has undertaken several reforms to ease foreign investment in infrastructure, including fiscal benefits, which have created opportunities for investors and industry in the country. At a roundtable organized by FICCI and the U.S.-India Strategic Partnership Forum, Ms. Sitharaman said, with the current reset in the global supply chain and clear-headed and committed leadership in India, she sees opportunities galore in India for all investors and industry stakeholders. The finance minister is on a week-long tour of the United States where she met several business leaders and U.S. government officials, including Treasury Secretary Janet Yellen, last week. She said India is fully leveraged the potential of digitization even during the most challenging time of the COVID-19 pandemic. Ms. Sitharaman also highlighted that the role of technology in the financial sector is enabling pushing the frontier of financial inclusion. She said fintechs are playing a key role in this area. Pointing to the opportunities in India, the minister said startups in India have grown tremendously and many are now raising money through capital markets. She said this year itself, more than 16 of them will qualify as unicorns. And now we have Ashok from Alwar to ask some question to Dr. Yamini. Yes, Ashok Ji, sawal puchhe. Namaskar, Yamini Ji, namaskar. जी नमस्कार हेलो हेलो जी हेलो जी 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 नमस्कार लालिमा जी आपके माध्यम से मैं यामिनी जी को और विशाल जी आपको प्रणाम कर रहा हूँ मैं राजस्थान के अलवर जिले के उपखंड बैरोड से निवेदन कर रहा था पंडित अशोक बोरा यामिनी जी आपके माध्यम से आप तो चूंकि मार्केट मंत्रा की एक बहुत ही यो कहानी के दैदित्यमान नक्षत्र हैं तो ये जो मीडियम वर्ग है मध्यम वर्ग है इनके लिए भी कुछ दो ना जो ये रुचि लें शेयर्स में और इसमें और हम भी एशिया में हमारे भारत की स्थिति को ऐसा बना पाए अभी जैसे एशिया में जैसे चाइना है कोरिया है जापान है मैं इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट हूँ पोस्ट ग्रेजुएट सवाल पूछना चाहेंगे कुछ हम लोगों की भी रुचि बने वैसे वस्तुतः हम लोग तो शेयर मार्केट के उसको देखते नहीं आपका सवाल क्या है स्पेसिफिकली इस समय जो उछाल पर है जैसे अभी जैसे शेयर उछाल पर है तो किधर इन्वेस्ट करना चाहिए जैसे अगर ये मार्च बनता है तो ये थोड़ा सा मेरे को जैसे इस समय बाजार बड़े उफान पर आई थिंक दैट्स अ मिलियन डॉलर क्वेश्चन यामिनी एवरीबडी वांट्स टू नो वेयर टू इन्वेस्ट व्हिच आर द सेफ बेट्स यस ये अभी जो लार्ज कैप्स हैं उनमें निवेश करना शायद सही नहीं होगा और मार्केट में ओवरऑल जो एक कैटेगरी के स्टॉक्स हैं उनमें निवेश करना शायद अभी सही नहीं होगा क्योंकि मार्केट सबसे हाई लेवल पे है पर काफी हद तक कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो अंडर वैल्यूड हैं उनके लिए फंडामेंटल स्टडी करके फिर आप निवेश करें इंफ्रास्ट्रक्चर के स्टॉक्स हैं और कैपिटल गुड्स के स्टॉक्स हैं मेटल्स और कमोडिटीज के भी स्टॉक्स हैं जिनमें आप निवेश कर सकते हैं यहां लेंगे एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक के बाद फिर मिलते हैं आपसे
बड़े भैया इस कहावत को जरा एक्सप्लेन तो करिए कि पानी यूं मत डाले जाओ ऋतु देख के फसल उगाओ। सिंपल है छोटे कि अपने लक्ष्य को दिमाग में रख कर इन्वेस्ट करना सीखो, पैसा ऐसे ही मत लगाते जाओ। ओ तो जेब बात है। हाँ छोटे, अगर पढ़ाई के लिए या किसी की शादी के लिए जोड़ना है रुपया तो उसी हिसाब से तो इन्वेस्ट करना पड़ेगा ना भैया। बड़े भैया छोटे, भारत के सबसे बड़े स्टॉक एक्सचेंज NSE द्वारा निवेशकों के हित में जारी। Welcome back. You are listening to Market Mantra, and now we are joined by Sushobhan from Kolkata. Let's see what he has to ask. Ji pranam. Sawal aapka. Namaskar. The Market Mantra team. My question is, there is a special act has been designed. It's called Consumers Protection Act, which is meant for the consumers. If they get deceived by any trader, they can file a suit in the consumer forum. So my question is, in case if any investor who has invested his fund in mutual fund, and in case if he is deceived, is there any special provision for any special remedy or a special organ is there to protect the investor in case... Hello, excuse me. Sushobhan ji, suniye. Aapki awaaz thodi kam hai. Zara uncha bolkar, phir sawal poochhe ek baar phir. Am I audible, madam? Am I audible now? Ji haan, aap suna. My question is, as per Consumers Protection Act, the consumer may get a remedy as per the Consumers Protection Act if he gets exploited. But my question is, as an investor, if an investor is deceived by any company, let's suppose this investor is in a particular fund, in mutual fund, and that company he has been deceived. So is there any special organ which is set up for protecting the interest of the investor? That is the question if you kindly answer. Yes, there is investors protection. You can write. Maybe in case a mutual fund has not taken care of your interest, or there are investor forums in which you can also write which will take care of your interest. So you can appeal to the SEBI and make a complaint in SEBI itself. जी, और अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर. नागर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने आज पूर्वोत्तर में हवाई सेवा के विस्तार के लिए 6 मार्गों पर विमान सेवा का वर्चुअल माध्यम से उद्घाटन किया. इस अवसर पर श्री सिंधिया ने कहा कि 2014 में पूर्वोत्तर क्षेत्र में केवल 5 हवाई अड्डे काम कर रहे थे. 7 वर्ष की अल्प अवधि में इनकी संख्या बढ़कर 15 हो गई है. इससे सरकार द्वारा पूर्वोत्तर राज्यों को और अधिक महत्व दिए जाने का पता चलता है. उन्होंने ये भी कहा कि कृषि उड़ान योजना के अंतर्गत क्षेत्र में निर्यात बढ़ाने के अवसरों के लिए 16 हवाई अड्डों की पहचान की गई है. और सतीश इस समय फोन लाइन पर है अपने सवाल के साथ दिल्ली से. सतीश, कार्यक्रम में स्वागत. आप सवाल पूछे अपना. जी नमस्कार. जी नमस्कार मैडम. जैसे आजकल लोहा और सीमेंट में बड़ी तेजी से बढ़ोतरी हो रही है, तो मैडम इसका प्रॉपर्टी के प्राइस पे क्या असर पड़ रहा है? और मैडम एक सवाल और है, जैसे यूएस में कोई भी प्रॉपर्टी खरीदता है तो उससे ये पूछा जाता है कि भई आप ये रियायत के लिए खरीद रहे हैं या इन्वेस्टमेंट पर्पज से या रेंट के लिए, और इसका मेंटेनेंस चार्ज इतना हर महीने आपको पे करना पड़ेगा, आप कैपेबल है? तो मैडम ये बताइएगा कि भारत में भी ऐसा कोई कानून है कि भई जिसमें पूछा जाए कि ये इन्वेस्टमेंट के लिए है या रेंट के लिए है, ये बताइएगा मैडम. धन्यवाद. जी सर, भारत में प्रॉपर्टीज बिकती हैं तो वो रेजिडेंशियल या कमर्शियल के नाम से ही बिकती हैं, क्योंकि लैंड यूज डिफाइन करता है कि वो किस चीज के लिए प्रॉपर्टी यूज की जा सकती है. जहां तक मेंटेनेंस वगैरह का सवाल है, वो कोई डिफाइन नहीं होता जब आप प्रॉपर्टी खरीदते हैं, पर आप जिस प्रॉपर्टी में जाएंगे उसके जो आसपास के रूल्स होते हैं, जैसे अगर RWAs हैं तो उसके हिसाब से आपको मेंटेनेंस देनी पड़ती है. जहां तक कमोडिटी प्राइसेस का इफेक्ट है, वो माना जा रहा है कि सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शंस की वजह से नजर आ रहा है, और एक पेट्रोल की कीमतों की वजह से भी नजर आ रहा है. जो माना जा रहा है कि क्रूड ऑयल की प्राइसेस अगर कम आती हैं जब ओपेक अपनी सप्लाई बढ़ाएगा, तब जो है स्टेबलाइज करने की उम्मीद है, और उनका अभी प्रॉपर्टी पे इमीडिएट असर नहीं नजर आएगा. Alright, we have now Sunil online and calling from Kalyan. Ji, Sunil ji, sawal puchhiye. Hai na, mera sawal gold ETF ke sandarbh mein. Ek baar fir se boliye. Ji, gold ETF ke sandarbh mein aapka sawal. Theek. Ji, ji. To mujhe ye puchna hai ki gold ETF mein agar hum gold ETF ke madhyam se hum invest karte hain, to usme brokerage kitna lag sakta hai, aur फिजिकल गोल्ड लेंगे तो अच्छा पड़ेगा या गोल्ड ETF
गोल्ड इन्वेस्ट करना अच्छा पड़ेगा। का मतलब होता है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, जिनको आप एक्सचेंज कर सकते हैं, क्योंकि आप एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट खरीद रहे हैं उसकी सेविंग एबिलिटी और ट्रांजैक्शन एबिलिटी कहीं ज्यादा होती है फिजिकल गोल्ड से। फिजिकल गोल्ड की प्राइसेस काफी बढ़ती रहती है, ईटीएफ में ट्रेडिंग पे डिपेंड करेगा कि क्या रेट पे वो जाती है, जो कमीशन ट्रेड्स पे लगती है वही कमीशन इन पे भी लगेंगी। All right, let's take a look at the news from the oil sector. Global crude oil prices hit multi-year highs today, buoyed by recovering demand and high natural gas and coal prices, encouraging users to switch to fuel oil and diesel for power generation. So Brent crude oil futures gained 59 cents to $85.45 a barrel. U.S. crude futures climbed 90 cents to $83.18 a barrel after hitting $83.73 a barrel, their highest since October 2014. Yamini, can the inflation, which may happen because of rising oil prices, negate somewhat the effects of a robust economy, which we see on track? Quick comment. But yes, it does have an effect on the recoveries of the economy because it reduces the purchasing power of the people and the ability to again circulate the money in the economy. जी. और अब बात सोने की। दिल्ली सराफा बाजार में आज सोना 37 रुपए महंगा होकर 46,306 रुपए प्रति 10 ग्राम पर पहुंच गया। चांदी भी 323 रुपए की मजबूती से 62,328 रुपए प्रति किलो के स्तर पर जा पहुंची। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना मामूली गिरावट के साथ $1,766 प्रति औंस और चांदी $23.36 प्रति औंस पर कारोबार कर रहे थे। ये तो बात हुई कम्युनिटी की। डॉक्टर यामिनी, हम एक चर्चा हमारी अधूरी छूट गई थी बीच में कॉलर का सवाल लेने के लिए। हम बात कर रहे थे जिस तरीके से एशियाई शेयर बाजारों में, खासतौर पर चीन की बात हम करें तो वहां पर जिस तरीके कमजोर आर्थिक आंकड़े सामने आ रहे हैं और उसके ठीक बरक्स भारतीय बाजारों में तेजी देखी जा रही है। आज एशियाई शेयर बाजारों में गिरावट रही, ये विरोधाभास के पीछे क्या आप वजह देख पा रही हैं? ये देखिए, ओवरऑल भारत में इकोनॉमिक रिकवरी जो है वो काफी सपोर्टिव है। जैसे मैंने कहा, वैक्सीनेशन काफी सपोर्टिव है और जो ओवरऑल रिफॉर्म प्रोसेसेस कंटिन्यू चल रहे हैं, चाहे वो प्राइवेटाइजेशन को लेकर के हो, चाहे वो एयर इंडिया के डिसइन्वेस्टमेंट को लेकर के हो, या ओवरऑल डिजिटलाइजेशन को लेकर के हो, फाइनेंशियल इंक्लूजन को लेकर के हो, एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स को लेकर के हो, उस सभी पर जो है लोगों का एक पॉजिटिव नजरिया रहा है, खासतौर पर FIIs का भी। तो उससे एक हम देख रहे हैं कि इकोनॉमिक रिकवरीज में एक पॉजिटिविटी नजर आ रही है। चाइना की ओवरऑल रिकवरी वर्ल्ड मार्केट्स पे भी डिपेंड करती है क्योंकि वो एक एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंट्री बन चुका है अब ज्यादातर। जी, समय की हमारे पास कमी है लेकिन आपसे ये चर्चा आगे भी हो सकती थी। बहरहाल, आप कार्यक्रम में जुड़ी और श्रोताओं के सवालों के आपने जवाब दिए, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। एंड नाउ बिफोर वी क्लोज, हियर इज अ रिमाइंडर ऑफ द हेडलाइंस। At the stock markets, rising for the third straight day, Sensex gains 77 points to a new all-time high. Nifty rises 51 points to a fresh closing high, but rupee slips 37 paise against the dollar. Prime Minister Narendra Modi says major reforms happening in space and technology. Brent crude oil futures surge. And that is the end of this session of Market Mantra. This is Lalima Aneja Dang and Vishal Sharma bidding adieu. Namaskar. Namaskar.